इस टाइप का फ़ैन में जो छोटा सा चीज़ आपको ध्यान में रखना है वही हम लोग इस वीडियो में बताएंगे। फ़ैन चलने के टाइम जो टक टक करके साउंड आ रहा है पहले और लास्ट में आ रहा था अभी, और इसके पहले जब हमने सुना था तब बार बार हो रहा था। तो ये जो प्रॉब्लम है, ऐसे साउंड आ रहा है तो आपको तुरंत ये फ़ैन बंद कर देना है, आपको यूज़ नहीं करना है। आप सबसे पहले ऊपर की साइड में जो नेट है, नेट आप ओपन कीजिए। ओपन करके आप देखिए ब्लेड कैप यहाँ पर पूरी तरह लूज़ है, तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर पूरी तरह लूज़ है। तो इसी वजह से आपके जो ब्लेड है थोड़ी देर चलने के बाद यहाँ पर क्या होगा, ब्लेड कैप घिस जाएगा और यहाँ पर जो ब्लेड है, ब्लेड सामने की तरफ जो जाली है, जाली में लग कर ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से आपको चेक कर लेना है। ऐसे कोई साउंड वगैरह आ रहा है तो आप तुरंत ये ओपन करके अच्छी तरह से टाइट दे दीजिए। टाइट दे के फिर से आप यहाँ पर यूज़ कीजिएगा। और एक बात, इसी फ़ैन में और एक प्रॉब्लम होता है, फ़ैन चलने के आप फ़ैन ऑन कर रहे हैं तब धीरे धीरे और रोटेट हो रहा है, उसके बाद कुछ देर चलने के बाद फिर स्पीड ज़्यादा जा रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये यहाँ पर बुश के वजह से प्रॉब्लम हो रहा है। तो आप यहाँ पर ओपन कीजिए। ओपन करके जहाँ पर बुश लगा हुआ है वहाँ पर आप लुब्रिकेंट ऑयल मोबिल आप दे दीजिएगा। तो इसका भी हमने वीडियो तैयार करके रखा है, तो वो मिल जाएगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन दे देंगे, नहीं तो ऊपर आई में भी मिल जाएगा। तो यही छोटा सा जानकारी देने के लिए ये वीडियो मैंने तैयार किया है। तो थैंक्स ये छोटा सा वीडियो देखने के लिए, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, और ऐसे और भी वीडियो देख सकते मैं चैनल को दबा दीजिए।